गाइस ये ऑफ टाइम है और ऑफ टाइम पे जो है ना बच्चे बड़े खुश होते हैं क्योंकि उनकी मदर्स उनको पिक करने के लिए आ रही होती हैं। 2 से 3 घंटे स्कूल एनवायरनमेंट में स्पेंड करने के बाद ये लोग बड़े एग्जॉस्ट हुए हुए होते हैं। इस टाइम पे बात तो नहीं करते लेकिन हम लोग फिर भी कोशिश करते हैं एक बड़े क्यूट बेबी से बात करने की। हेलो, से हाय, हाय करो। अच्छा, आपका नाम क्या है? जेवियर। जेवियर, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? नर्सरी, नची। ओके, अब आप पापा का वेट कर रहे हो? घर जाना है? ओके, बाय, थैंक यू।